तो जोरदार तालियों के साथ स्मृति का स्वागत करें। हेलो एवरीवन। मुझे लगता है कि आर्टिस्ट खास करके जो लिखते हैं उनसे ज़्यादा मोटिवेट करना किसी को नहीं आता। सबसे ज़्यादा खुद को जिस तरीके से वो मोटिवेट करते हैं। और वैसे ही ये जो मैं 2 कविताएं पढ़ूंगी उसमें से पहली जो पढ़ने वाली हूँ वो खुद ही से की गई बातचीत है। तो शुरू करती हूँ। कैसी हो नहीं पूछूंगी, नज़रें मिलाकर झूठ बोलने की तुम्हारी आदत जो हो गई है। मेरे होने को बनना था सहारा तुम्हारा, मगर मेरा होना ही तुम्हारे लिए आफत सी हो गई है। तो क्या देखती हो मेरा चेहरा, क्या ढूंढती हो मेरी आंखों में? वही जो तुम कह नहीं पाती हो पर बताना चाहती हो। जी भर गया है इस जहां से, तो ये भी बता दो वो कौन सा जहां है जहां जाना चाहती हो। खुद की शर्तों पे जीने का ख्वाब मुश्किल लगता है, तो हर बात पे मरने का बहाना चाहती हो। किसी ने दुलारा नहीं, किसी ने प्यार नहीं किया, तो बदले में मेरा दिल भी दुखाना चाहती हूँ। तुम नहीं जानती, तुम पर भी तो बीतती है। हर गुजरते दिन, हर बीतते पल के साथ कुछ दम तोड़ता है मुझ में, कुछ टूट जाता है। देह और रूह दोनों कांच से बने हैं जैसे, करवट भी लूं तो टूटने से खौफ आता है। कितना भी चल लूं ठहराव नहीं जाता, पाँवों के नीचे एक वृत्त राह सा पसर गया है। मजबूत हूँ, सहारा नहीं चाहिए, ये कहते कहते भीतर कुछ बिखर सा गया है। किस मरहम से भरेंगी ये दरारें, कौन सी गोंद से चिपकाओगी? खुद की अब तक हो न सकी तू, किसको मीत बनाओगी? मैं कैसे उनकी दवा करूं जब दर्द मेरे बेचेहरा है। मेरी रात स्याह है फितरत से, कहने को चांद का पहरा है। यहाँ अपने पराये सबको मुखौटे भाते हैं, जाहिर करते ही नमक डालने आते हैं घाव पर। इतना आसान नहीं होता जहन में ख्वाब सहेजे चलना। चलती फिरती लाशों से छूट जाती है उम्मीद की गठरी किसी मुश्किल पड़ाव पर। आंखों में आंसू लेकर चलो तो रास्ते धुंधलाए जाते हैं। नमी रिसने लगे दिल की सतह से तो कोहरे छा ही जाते हैं। जानती हूँ तुम थक गई हो, रास्ता बनाने निकली हो तो समय लग रहा है, मगर दुनिया कहती है तुम भटक गई हो। दिल में मलबे ढोती चल रही हो, हर पल भीतर से बदल रही हो। वही पलकें तो भीगती हैं आंसुओं से, जिनके साये में सपने पल रहे हो उधेड़ रही अब तुम खुद को। तुम खुद की बुनाई थी ही नहीं, थी सांस भले भर रही, मगर तुम होश में आई थी ही नहीं। हाँ लगती है सितम सी जिंदगी ये, मुझे मालूम है तुम दुख रही। जो कालिख थी निगलने तुमको आई, उसे स्याही बनाकर लिख रही हो। क्या वाजिब है तुम्हारा हार जाना, एक लम्हे में जीवन वार जाना? या तुम थोड़ा ठहरना चाहती हो? ठहर पाओगी अगर मैं रोक लूँ तो? बहुत है प्यार तुमसे ये कहूँ तो। चलो अब तोड़ भी दो ये मुखौटा, कह दो कि मजबूती भी कमज़ोर होती है, कि जब सांसें घुलती हैं खून में तो नसें दुखती हैं और तकलीफ होती है। कह दो कि सांसों की ये मोहलत दोहरी जिंदगी को निगलने नहीं दोगी। तुम रोशनी चांद सूरज सी करोगी, खुद को मोम साफ पिघलने नहीं दोगी। थैंक यू सो मच। और मेरे लिए सबसे पहले विशाल परफॉर्म करके गए थे। हाँ, तो इन्होंने कहा था कि खुशी को महसूस कर पाएँ उसके लिए अंधेरे से गुजरना ज़रूरी है, बहुत नज़दीक से देखना ज़रूरी है। तो मैं कोटा रही थी सो वहाँ मैंने सबसे नज़दीक से देखा है अंधेरे को। तो अभी भी जब भी कुछ ऐसा न्यूज़ या कुछ भी आता है तो सॉरी, अभी ट्रिगर वार्निंग देना चाहूँगी कि ये इसमें सुसाइड का मेंशन है, इस आगे जो पीस है उसमें। बट तो मुझे बहुत हिट करती है वो चीज़ें, क्योंकि बहुत नज़दीक से देखी थी। कभी अगर कहानी वगैरह सुनानी रही, आज के लिए तो नहीं, लेकिन बैकग्राउंड ज़्यादा नहीं दूंगी, बस ये कहना था कि ये कोटा से रिलेटेड है। और क्योंकि बहुत नज़दीक से जिया है तो बिना लिखे रहा नहीं गया। तो इस कविता का शीर्षक है डर लगना चाहिए। तो ऐसे है कि डर लगना चाहिए जब जंग लोहे से उतर कर पानी में पसरने लगे। डर लगना चाहिए जब नींव कहते हो जिसे, उसकी मिट्टी बिखरने लगे। तुम समाज कहते हो खुद को, तो अपने होने का प्रमाण दिखाओ। हिसाब दो अपने अच्छे बुरे का, और जो तुमसे आहत नहीं है वो इंसान दिखाओ। शिनाख्त करो उन 4 लोगों की
जिनकी लाशें मुखौटा ओढ़ तुमको सबको डराया करती हैं, बहकाया करती हैं। जवाब दो उन सवालों के जिनसे आंखें झेप तुम्हारी छाया में रहने वाले आईने से मुंह छुपाया करते हैं। आईने से याद आया, एक स्याही में डूबा ख्वाब है जो बेचैन निगाहों से ताबीर मांगता है। एक कीचड़ सना कैनवस जो अपने हिस्से की तस्वीर मांगता है। एक 16 साल का बच्चा है, व्यूह में अटका दिखाई देता है। कभी मोल इक्विवेलेंट्स, कभी इनर्शिया ऑफ रेस्ट, इनर्शिया ऑफ मोशन, कभी बायोमोलिक्यूल्स रटता दिखाई देता है। दिखती है उसकी आंखें एक इश्तेहार देख ललचती हुई, दिखती है उसकी जिद, उसकी कोशिश निरंतर, और दिखती है सिरहाने इंतज़ार करती नींद अलसती हुई। जब हार मानने का जी करे तो शुरू क्यों किया था ये याद कर लेना। जो बैठा है ऊपर सबका हिसाब करता है, हिम्मत ख़त्म होने लगे तो उससे फरियाद कर लेना। वो खुद से ऐसी बातें करता रोज़ इम्तिहान से गुजरता है। 720 नंबर ख्वाब से लगते हैं। वो जोड़ता है हौसला पर रोज़ रोज़ बिखरता है। तकलीफ मेहनत से नहीं होती, मेहनत के बंजर हो जाने पे जान जाती है। उसके जो चाहता है टॉप स्कोर्स के आसमान में उड़ना, उसे नेगेटिव मार्किंग की ग्रेविटी खींच के ज़मीन पे ले आती है। ऐसे में तुम्हारे ताने, तुम्हारी अपेक्षाओं का भार कैसे सहे कोई, कैसे पहुँचे उस पार। वो 2 कदम चलता है, झूल कर पीछे चला आता है। कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन कम है उसकी, हर बार थोड़ा और नीचे चला आता है। नहीं झूलना उसे डैम्पिंग फोर्सेस की बेईमानी के बीच, उसे पंखे से झूल जाना ज़्यादा मुनासिब लगता है। जब हार तुम्हारे अस्तित्व को तोड़कर रेत सा बहा दे तो सांसों की तार को फंदा बना उससे आज़ाद हो जाना ही वाजिब लगता है। जिस्मों को लटकने से तुम बचा भी लो ये पंखों में लगे स्प्रिंग से, तो उनके भीतर सांसों से झूलती तड़पती रूहों को कैसे बचा पाओगे। वो धर्म की परिभाषाओं की पहेली बूझते समाज, खुद को बनाने वाले मानव की परछाइयों से जूझते समाज। तुम जान तो बचा लोगे, ये खुदकुशी के आंकड़े भी कम हो जाएं शायद, पर इन पे टिकी तरस और सवालिया नज़रों के वार ख़त्म हो पाएंगे क्या? इनके पाँवों से बिसरे रूठे बिछड़े रस्तों को मिला पाओगे क्या? इन्हें अपने आप को चुनना, जिंदगी की झालर अपने रंगों से कैसे बुनते हैं ये सिखा पाओगे क्या? मिटा पाओगे इन कच्चे घड़ों के जहन पे अवसाद के नाखून से पड़े निशान? क्या बन पाएंगे कठपुतलियों से चलते बुतों से नादान बच्चे, अपने सपनों का दम भर कर इंसान? क्या इनके पालने से पंखे तक के सफर में मिले दर्द का तुम हिसाब दोगे? कहाँ खोया इनका बचपन, कौन निकल गया जवानी, किसने मिलवाया मौत से, ये हिसाब दोगे? अगर नहीं तो तुम हो कौन और क्यों हो? इनके पोस्टमार्टम में इनके कलेजे को चीरने वाले खंजर हर बार तुम्हारे नाम के ही क्यों होते हैं? सफाई दो, मौन क्यों? क्योंकि जब तक नहीं दोगे तुम्हारी बनाई हर तस्वीर कीचड़ में सनी होगी, तुम्हारा देखा हर ख्वाब बेताबीर होगा। तुम्हारे पानी में लगी जंग कितनों की ही प्यास लील जाएगी। अगर तुम नहीं बदल पाए ना समाज, तो बदलाव की हर कोशिश आत्महत्या करेगी। अंधेरा खा जाएगा दुनिया को और सारी मोमबत्तियाँ कम पड़ जाएंगी। थैंक यू।